ये देखिए अब हम लोग आए हैं, ये ब्लॉग देखिए कितना प्यारा है। और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब दोनों करिएगा। ये देखिए कितना रोमांटिक। कितना अच्छा पानी है ये, कितना ठंडा है पानी। देखिए कितना ठंडा है ये, बहुत ठंडा पानी है। पानी पी सकते हैं। अब ये देखते हैं पानी कहाँ से कहाँ पे आ गया। तो ये देखिए कितना बेहतरीन पानी निकल रहा है। चल के ऊपर देख के आते हैं। काफ़ी ऊंचे चढ़ना पड़ता है हाथ पे। आप लोग ब्लॉग देखिएगा, देख के कमेंट में बताइए कैसा ब्लॉग है। हाँ